my son Ankur and Ritu. Now it's like the journey starts now, but I wish them luck and I wish them happiness. And I'm very lucky that I've got a girl like Ritu. And Ankur and Ritu, I guess they are very compatible together. And that's all I really wish them a very, very happy married life. My son is basically an engineer, but he has got a lot of passion for acting. He has worked for a lot of multinational companies, but from the last 5 years, he's into acting. And he's very, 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 very passionate about it. And he wants to give his entire life for acting. And whether his wife makes money or not, and his wife Ritu is also in this acting from the last about maybe more than 10 years, but she is also a lot of passion for acting, and there she has come in a lot of serials, lot of movies also, and they're both very compatible for each other because both of them are actors and they are living for this only. And I wish them all the very best, good success, and I think they will do very well in their this thing in life. Although they have got my son is in a different profession, but since he has chosen this profession, he'll do extremely well. Sir, a celebration is basically, this is it's a simple get together. Yeah, just we are let me speak. It is marriage happened last year, but now we are doing this. We are just announcing get together. It's like an announcement of their nuptial cord, and so that's about all. It's all drinks and friends and all. They're going to so come people and, know about it, and they are and come and bless them. Yeah. All of you should bless them for success in life also, and in acting more than acting also. Passion for their because career. Passion, they are truly passionate it is about their career. Acting. Yeah. Anybody who will tell him to go for the job, he will stop talking to him. Thank you. Yeah. No recording now. अरे कोई खुशी का ठिकाना नहीं है. मेरी बेटी रितु और अंकुर दोनों बहुत ही अच्छे हैं, अच्छे एक्टर हैं. भगवान उन्हें सारी खुशियां दे और हमेशा खुश रहें, तरक्की करें. गॉड ब्लेस यू. उन दोनों के लिए ब्लेसिंग है मेरी और बस मेरी हमारी भी ब्लेसिंग्स है. We wish him all the best, all wishes. बस और हमारी दुनिया है, हमारा जहान है दोनों. बस बस वहीं पे बोलो. पार लो. Ritu's getting married to one of my closest friends, Ankur. Ankur is like a son to me, and Ritu and Ankur have just recently done a small telefilm with me, which I think is going to go on YouTube very soon. And I'm so happy because Ritu is a lovely person, Ankur is of course a wonderful person, and I'm very, very happy. I mean, finally they're doing it here in Mumbai, and I've just shot with them a couple of weeks ago, and I'm matlab naye couple ko aur main kya kahunga. All the best and all the happiness, or welcome to marriage. Or marriage is not as easy as it is, but it's fun. How's your bonding with them? अरे बहुत प्यारे लोग हैं. मतलब मैंने रितु को मैं बस 6-7 महीने से ही जानता हूँ, लेकिन अंकुर को तो मैं काफ़ी टाइम से जानता हूँ. और दे मेक अ लवली कपल, दे मेक अ वंडरफुल कपल, एंड आई विश देम ऑल द बेस्ट. एंड आई थिंक दे मेड फॉर ईच अदर, सो मैरिज इज द मेड इन हेवन. आई थिंक दिस वन ऑफ देम. सर आपका सिंगल
तो घूम जाओ इधर इधर आ जाओ ना लुक सेंटर सेंटर एक्साइटेड है और बहुत खुश हैं इन दोनों के लिए लवली टू सी देयर पिक्चर और ऑफ कोर्स हमारा पिया अलबेला का रीयूनियन भी हो गया इस बहाने तो हैप्पी टू सी एवरीवन और ऑफ कोर्स हम उन्हें बहुत बहुत बेस्ट विशेस देते हैं ओके दोनों रिलेशनशिप में थे क्या कहेंगे उस बारे में कैसा बॉन्डिंग था आप लोगों का और उन लोगों का अगर कुछ फन मोमेंट शेयर करना चाहें उन लोगों के साथ हाँ मतलब मेरी बीवी की शादी है तो आना ही पड़ता है ना बीवी की शादी में आई थिंक पहला होगा जो बीवी की शादी में इतना खुश हो रहा है बहुत दिनों से एक्साइटमेंट थी और ग्रुप्स पे बहुत हल्ला हो रहा था हमारे बी अलबेला के ग्रुप पे और हम लोग बहुत खुश है कपल के लिए और आज खूब सारी ब्लेसिंग्स और खूब सारे विशेस जो है उनके लिए लेकर आए साथ में और इन्जॉय करने आए आज के दिन के लिए क्या तैयारियाँ की थी आप लोगों ने अगर कुछ बताया ग्रुप के बारे में और तैयारियाँ के बारे में आई थिंक जितना कि मेरी रितु से बात हुई थी आज बहुत धमाल होने वाला है अंदर मतलब वो कह रही थी कि ये तो बिल्कुल दिल्ली वाली शादी होने वाली है तो आई थिंक लुकिंग फॉरवर्ड आई थिंक खूब नाच गाना होगा खूब मौज मस्ती होगी और हम पिया अलबेला के पुराने दिन भी याद करेंगे हम तो बिल्कुल वैसे ही इन्जॉय करने वाले हैं जैसे हम पहले करते थे नो फॉर्मेलिटीज हम लोग भी दो दिन बाद नहा के आए और कपड़े अच्छे पहन लिए प्रेस कर क्या बेस्ट भी उठ गए दोनों के लिए क्या बेस्ट विशेस होगी दोनों के अंकुर को बेस्ट ऑफ लक काम मेरा कमबैक तो होने वाला है जल्दी मैं ज़्यादा कुछ बजा नहीं सकती बट आप जल्दी मुझे एक शो पर देखेंगे अभी फ़िलहाल तो न्यू ईयर इन्जॉय करेंगे नया साल आने वाला है और उसके बाद ऑडिशंस और अच्छे शोज़ के लिए जो है लुक फिगर आउट क्या करना है मैं भी बोलूँ कोई देख रहा हो तो दे दो काम भाई क्या बोलूँ नहीं नहीं आएगा शो आएगा तो बताएंगे थैंक यू कैमरा तो पीछे ले लें आपको हम लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं एंड स्पेशली बिकॉज रितु शी इज़ गेटिंग मैरिड और उसका रिसेप्शन है सो एक्साइटमेंट भी है और अभी तो कितना जल्दी हम लोग अंदर जाए उसको जाके कॉन्ग्रेट्स करें रितु ने बहुत बहुत दिन पहले ही हम लोगों से कह दिया था कि जो जहाँ शूट कर रहा है वो एडजस्टमेंट लेकर के आज के दिन यहाँ पर डेफिनेटली आएगा तो एक महीना आई थिंक अराउंड वन मंथ बैक शी हैड सेड यू नो कि यू हैव टू कीप द डेट रिजर्व एंड मैंने तो एडजस्टमेंट ले लिया अपने शो से और मैं पहुँच गई यहाँ पर मैंने एक महीने पहले तो नोटिस मिल गया था तो आप देख सकते हैं नाइस क्लोथ्स नाइस ज्वेलरी मैचिंग पर्स एवरीथिंग ओके इसके अलावा क्या ब्लेसिंग देना चाहेंगे ब्लेसिंग्स तो यार वो हमेशा खुश रहे बिकॉज उनके जो हस्बैंड हैं उनको मैंने राखी बांधी है तो नाउ तो एक फैमिली रिलेशन हो गया है विच इज़ माई गुड फ्रेंड और अब तो मेरी नरन भी हो गई है वो तो ऑब्वियसली आई एम हैप्पी I have shot with Ritu and even with Ankur years back. So lots of love and lots of blessings to both the children. Thank you. Look here. Yes. Ma'am, here. Ek number. तैयारियां तो दुला दुलन करेंगे हम तो खाली उनको बेस्ट विशेस देने आए हैं बिकॉज रितु अंकुर दे मेक अ वंडरफुल पे एंड आई विश देम हैप्पी हेल्दी एंड लाइफ फुल ऑफ जॉय एंड हैप्पीनेस कैसी बॉन्डिंग रही है
मैंने ऋतु के साथ काम किया है पीएल बिला में. सो बहुत ही अच्छी लड़की है एंड शी इज़ वेरी सॉफ्ट स्पोकन, वेरी नाइस, वेरी हम्बल एंड बहुत इज्जत देने वाली लड़की है. तो आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ हर एंड आई विश बोथ ऑफ देम बहुत सारी खुशियाँ, हैप्पीनेस एंड लॉट ऑफ लव. बेस्ट विशेस, बहुत बहुत शुभकामनाएं एंड शी इज डन सो वंडरफुल वर्क. शी इज डूइंग सो वंडरफुल वर्क ऑलरेडी विद अस ऑल्सो. शी इज डन लॉट ऑफ गुड वर्क और बहुत ही सुंदर कपल है. बहुत बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं हैं. सबसे अच्छी बात यह है कि एक फील्ड से हैं दोनों और एक दूसरे को जान सकते हैं बेहतर तरीके से और क्योंकि जानते भी एक दूसरे को और एक ही फील्ड होने से. आई से हैव वर्क विद ऋतु. बेसिकली मैंने काम किया हुआ है ऋतु के साथ, उन्होंने मेरे साथ एक फिल्म की है. बहुत ही अच्छी लड़की हैं नेचर की भी और अदरवाइज भी. मैं तो यही कहूँगा कि ऑल द वेरी बेस्ट फॉर टू हर. आपका एक नया फ्यूचर शुरू होता है, एक नई ज़िंदगी शुरू होती है लड़की की शादी के बाद. तो ऑल माई गुड एंड बेस्ट विशेज आर फॉर हर. थैंक यू. ऑनेस्टली बताऊँ कि हम लोगों ने कोर्ट मैरिज की थी. सो वो ब्राइड वाली फीलिंग थी, शादी वाली फीलिंग वो तो आज ही आ रही है और मैं रेडी भी ब्राइड की तरह ही हुई हूँ. सो फीलिंग सो गुड एंड थोड़ा सा इमोशनल भी. एंड काफ़ी एक्साइटेड हैं हम एंड आप लोगों की ब्लेसिंग्स चाहिए हमें. इसके बिना तो हमारी लाइफ का आगे का जर्नी थोड़ा सा वीक हो सकता है. नहीं नहीं नहीं, हमारा किसी वजह से वीक नहीं होगा. वी आर वेरी स्ट्रॉन्ग एंड आवर बॉन्ड इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग. बस आप लोगों की ब्लेसिंग्स चाहिए. थैंक यू सो मच. थैंक्स फॉर लव. या मैं ये कह सकती हूँ कि हाँ, बड़े सेलिब्रेशंस हुए हैं लाइफ में, अचीवमेंट्स हुए हैं, लेकिन ये जो फीलिंग है वो अलग ही है. आई कांट इवन एक्सप्लेन. मतलब आपके सारे फ्रेंड्स फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड आते हैं फॉर दिस स्पेशल ओकेजन. सो मच लव, केयर. और अभी जो आए, नरेश जी भी आए, दिलीप जी भी आए एंड राज सर आए. वी आर सो ब्लेस्ड कि सब लोग आए हैं हमें विश करने के लिए. इवन रामशंकर जी आए हैं, मेरे लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग है. उनका डेब्यू एल्बम मैंने किया था, मतलब मेरा डेब्यू एल्बम, उनका तो एल्बम था, मेरा डेब्यू था. तो काफ़ी खुशी हो रही है उन सबके आने से. My mom is actually into writing. She has written 2 films for Hangama also. तो और उनका event management से तो शुरू से ही नाता रहा है. तो she is always worried कि ये ठीक है ये नहीं है, वो है कि नहीं. तो इन ऑल हमारे लिए वो भी एक बूस्ट रहा है कि मॉम यहीं थी. शी केम अ बिट अर्ली, नॉट अ बिट अर्ली, क्वाइट अर्ली, यही देखने के लिए कि सारी अरेंजमेंट्स ठीक है कि नहीं. हमारे दोनों के पेरेंट्स पहले पहुंच गए थे. हम 2-2.5 घंटे लेट पहुंचे, लेकिन वो पहले पहुंच गए थे. Right. इसीलिए तो वो पेरेंट्स हैं. अच्छा, इसके अलावा पिया अलबेले का टीम यहाँ पर है जिन्होंने कहा कि 1 महीने पहले से पूरी तैयारी शुरू हो गई थी. आपने उनको फोन भी कर दिया था, तो उस बारे में कुछ बताइए कि कैसी तैयारियाँ की आपने अगर शादी से पहले. तैयारियाँ तो ऑनेस्टली कहूँ कोर्ट मैरिज की थी. इट्स अ वेरी सिंपल वे टू गेट मैरिड. सो तैयारी तो सारी इस फंक्शन की हो रही थी 14 दिसंबर की, जो हमें अपने फ्रेंड्स को, अपने लव वंस को एक बड़ा सेलिब्रेशन सोचा था करेंगे और ब्लास्ट पार्टी करेंगे. सो अभी पार्टी इज गोइंग ऑन. पार्टी अभी बाकी है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है. नॉस्टैल्जिक फील होता है जब आपने पहली बार एक दूसरे को मिले थे और आज जो है दोनों शादी के बंधन में बन गए. इस जर्नी के बारे में अगर थोड़ा कुछ बताना चाहे. कभी सोचा नहीं था होगी, फ्रैंकली स्पीकिंग कभी नहीं सोचा था. इतने अच्छे दोस्त थे. हाँ, दोस्त बहुत अच्छे थे शुरू से, बट कभी ऐसा नहीं लगा था कि वी विल टाई द नॉट. बट पता है वो कहते हैं ना, अब जो होना है वो होना है. बट दैट इज़ वो कह रहे हैं ना, अच्छा ही हुआ है जो हुआ. थैंक यू.
एक्चुअली तैयारी टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं बहुत जल्दी भाग भाग के आई हूँ. आई वॉज शूटिंग फॉर समथिंग एल्स और मेरा मन तो था कि मैं पहले से आऊँ बट आई एम रनिंग एट द लास्ट मोमेंट. बट ऑनेस्टली आई एम वेरी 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 हैप्पी फॉर देम एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू मीट देम. अभी तक तो मैं मिली भी नहीं हुई और मीट देम एज सून एज पॉसिबल. अच्छा कैसी बॉन्डिंग रही है ऋतु के साथ और कोई अगर फन मोमेंट शेयर करना चाहिए? सो ऋतु के साथ इट हैज़ ऑलवेज बीन अ वेरी हिट एंड मिस. हम लोग जब पी आर बेला में साथ में थे तो हमेशा ऐसा होता था कि उसका ट्रैक खत्म होने आया और मेरा शुरू हुआ है और मेरा खत्म होने आया और उसका शुरू हुआ है. सो इट्स ऑलवेज बीन अ हिट एंड मिस बट वी हैव हैड अ फ्यू सीन्स टुगेदर जिसमें मैं अंकित ऋतु सब लोग साथ में हैं एंड वी हैव हैड अ ब्लास्ट. शी इज एन अमेजिंग पर्सन अ वेरी गुड एक्टर. अरे बस अपने ब्लेसिंग्स देना चाहेंगे एंड विश देम अ वेरी हैप्पी मैरिड लाइफ. लेट्स होप दे गोल्डन ईयर बनाएं. बेसिकली मेरी मेमोरीज निशी के साथ हैं. अंकुर्स मदर एंड आई आर वेरी गुड फ्रेंड्स. तो एक्चुअली ऑल माय मेमोरीज आर मोर विथ निशी एंड आई जस्ट नो अंकुर जस्ट हाउ आई वुड नो अ फ्रेंड सन. सो दैट्स ऑल एंड आई जस्ट वुड विश देम अ वेरी हैप्पी मैरिज. नीलू कोहली विशिंग यू ऑल अ वेरी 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 हैप्पी न्यू ईयर. मेरे बहुत ही लाडले बहुत ही प्यारे अंकुर मल्होत्रा और ऋतु चौहान की शादी के रिसेप्शन में आया हूँ मैं उन्हें मुबारकबाद देने उन्हें शुभकामनाएं देने. ईश्वर से यही प्रार्थना है कि ये नव दंपत्ति नए साल में खूब काम करे खूब आगे बढ़े खूब तरक्की करे. मैं दुआओं के रूप में सिर्फ अपने गाने के दो बोल सुनाना चाहूँगा. यारों सब दुआ करो मिल के फरियाद करो दिल जो चला गया है उसे आबाद करो. यारो तुम मेरा साथ दो जरा. तो इनको बहुत बहुत मुबारकबाद अंकुर एंड ऋतु. थैंक यू. ढेर सारी शुभकामनाएं. हम लोगों ने साथ में काम किया था ऋतु और मैंने. राजश्री का सीरियल था पीएल बेला और बहुत ही अच्छी लड़की है ऋतु एंड इवन अंकर इज़ अ वेरी गुड बॉय एंड वेरी हैप्पी फॉर देम एंड गॉड ब्लेस देम एंड विश देम अ ग्रेट लाइफ ग्रेट मैरिड लाइफ अहेड. और भगवान से ये प्रार्थना है कि वो खुश रहें और काम भी करते रहें. ऋतु अगर तुम ये वीडियो देख रही हो तो अपना काम नहीं छोड़ना काम करते रहना क्योंकि काम करने से ही इंसान के अंदर एक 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 ख्वाहिशें तमन्नाएं एक जीने की आरजू बढ़ती है. और बहुत अच्छा लड़का है अंकुर एंड मे गॉड ब्लेस बोथ ऑफ देम. थैंक यू. दिस इज़ अविनाश वधावन. आप सबको नव एक बार नव वर्ष. हाय दिस इज़ अविनाश वधावन. आप सबको नव वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई. अभी देखो अभी पहले तो मुझे वज़न कम करना है. पिछले 6 महीने में शायद 4-5 किलो बढ़ गया है मेरा. और अभी हम लोग एक मैं और मेरी वाइफ हम लोग एक हॉलीडे से आए हैं और हॉलीडे में खूब आपको तो मालूम ही है तो लगता है 2 किलो वज़न तो भी सीधा बढ़ गया है एक हफ्ते के अंदर. तो ये तो मेरा पर्सनल बात हो गई. उसके अलावा एक नया अच्छा सा कुछ काम की तरफ ध्यान दूंगा अभी क्योंकि घर में कुछ काम वाम चल रहा था इन दोनों तो मैं उसमें बिजी हो गया था. सो आई होप न्यू ईयर कम्स एज अ इट प्रूव्स इट गेट्स प्रॉस्पेरिटी फॉर मी एंड माय फैमिली. थैंक यू. मैं ये कहूँगा रिंकू मल्होत्रा और ऋतु चौहान जी को. हो चांदनी जब तक रात देता है हर कोई साथ तुम अगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हाथ. जब कोई बात बिगड़ जाए जब कोई मुश्किल पड़ जाए तुम देना साथ मेरा वो हम नवा. आँखों में
में खुशी, लबों पे हंसी, गम का कहीं नाम न हो, आपके जीवन में इतनी खुशियां हो कि उन खुशियों की कभी शाम न हो। भाभी जी घर पे है कि कमिश्नर ऑफ रेशमपाल सिंह की तरफ से दोनों दुल्हा दुल्हन को यानी कि अंकुर और रितु को मेरी तरफ से बहुत बहुत शादी की शुभकामनाएं। दूधो नाओ खूतो फलो। थैंक यू भाई। आने वाले नए वर्ष की आप सब लोगों को किशोर भानुशाली भाभी जी घर पे है कि कमिश्नर ऑफ पुलिस रेशम पाल की तरफ से बहुत बहुत शुभकामना। आपका नया साल मंगलमय हो, खुशियों से भरा हो, सुख शांति और समृद्धि हो, यही मेरी आपसे दुआएं हैं। थैंक यू।